फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। और टाइम हो गया शाम का। शाम के बज गए हैं 7:45 और खाना पीना अभी कुछ खाया नहीं है। और मैं सिलाई के लिए बैठी हूँ क्योंकि मुझे करना था थोड़ा सा अर्जेंट का कुछ काम। और आज श्रुति का है, हमारा ऐसा कुछ खाने का प्लान है नहीं, तो श्रुति का डोसा खाने का मन है। इसको डोसा खिला के लेके आऊँगी क्योंकि मुझे तो डोसा आता नहीं है। मुझे तो पूड़े बनाने आते हैं, हम जाटों को तो डोसे कहाँ आते हैं बनाने के लिए, लेकिन सीखने पड़ेंगे। तो इसको डोसा खिला के लेके आएंगे। और मैंने सोचा तब तक मैं फ्री हूँ तो थोड़ा सा लेट जाएंगे, 9 पौने 9 के आसपास। तो मैंने सोचा तब तक मैं कुछ काम कर लेती हूँ। और खांसी की आवाज़ आती रहेगी क्योंकि मेरे हस्बैंड को खांसी की एलर्जी है थोड़ी सी। एक्चुअली क्या होता है, जब भी रिकॉर्डिंग करना चालू होता है ना, तो वैसे ही उनको आती रहती है थोड़ी सी। तो ये देखो मैं क्या कर रही हूँ। ये प्लाज़ो थे तो इनकी इलास्टिक आंटी ने निकलवा के इनको एज ए सलवार जो नाड़ा डालते हैं ना, वो बनवा लिया। देखो ऐसे ऐसे बनवा लिया है ताकि उनको पहनने में आसानी रहे। और वो जब योगा करते हैं ना तो पेट पे पूरा प्रेशर आता है, तो उन्होंने बोला कि बेटा मेरा ये कर दो। तो मैंने सोचा ये तब तक मैं निपटा देती हूँ। तो मैंने एक को कर दिया कंप्लीट। और यहाँ पर मैंने चारों की इलास्टिक को रिमूव कर दिया। सबसे पहले इलास्टिक को निकाल दिया है और अब एक एक करके देखो ऐसे इनको उधेड़ लिया है, ऐसे इनको उधेड़ दिया है। और इनकी ऊपर जिसमें इलास्टिक अटैच थी उस पट्टी को अलग करके मैं अब इसको इसमें अटैच करके और नाड़े वाला सिस्टम बना दूँगी ताकि आंटी को कंफर्टेबल रहे। और चलिए कर लेती हूँ ये काम और फिर जाएंगे खाना खाने के लिए। आज श्रुति बोल रही है कि आज मैं वीडियो बनाऊँगी, वहाँ पर कैसी बनेगी वो मैं ज़रूर शेयर करूँगी क्योंकि इसने मुझे बोल रखा है। तो यही रहेगा आज का वीडियो। तो यहाँ पर मैं मेजरिंग कर लेती हूँ क्योंकि इसकी कमीज़ की मुझे स्लीव भी थोड़ी सी टाइट करनी थी। तो बस मैंने हल्का सा इसको मार्क किया और अभी फटाफट से मैं कर देती हूँ इन सब को। तो आज हम आए हैं यहाँ पर खाना खाने के लिए और काफ़ी टाइम से पूरा का पूरा काम चल रहा था। ओरिजिनल पेप्सी दिखाना, कांच की बोतल की। सॉरी वीडियो बना रहा हूँ। और ये मैं फिर भूल जाती हूँ, ये रस्म है ना। खट्टा ओरिजिनल पेप्सी होती है जो छोटी छोटी नकली क्या ओरिजिनल पेप्सी है? पहले वो बताओ आधार कार्ड का वो किसी बच्चे का आधार कार्ड है ना गुम हो गया था। हाँ। तो किसी को पार्क में मिला होगा तो उसका ग्रुप में मैसेज आया कि किसी बच्चे का अगर हो, मुझे लगा उस बच्चे की आधार कार्ड के पास फोटो है तो किडनैप कर लिया उसे। थम्स अप है ना श्रुति? पहली बात तो पेप्सी इन बोतल में वो दूध वाला देता था ना। दूध वाला क्या देता था? वो इतनी बोतल में वो देता था, क्या कहते हैं उसे? क्या कहते हैं? क्या दूसरा बात? अरे वो कुमार अंकल वो देता था एक बोतल में। क्या देता था? रबड़ी, फालूदा रबड़ी है ना, फालूदा दूध वाली। सब ऑप्शन थे, कुल्फे भी, सॉफ्टी भी और आइसक्रीम का भी था, है ना, और मज़ेदार। और बातें का बताओ आपने। आज एग्ज़ाम कैसा हुआ? फोटो क्लिक हो रही है।
श्रुति यहाँ पे ऐसे पीना तो ऐसे गिलास ऐसे क्या साहब ये वैसे स्कूल में आगे तो बच्चे रखेंगे दूसरे आ रहे हैं नहीं श्रुति नहीं इस फोन को कर देना नहीं श्रुति एक उससे सारा का कुछ नहीं है तो वीडियो से दूसरा का विस्तार का वो है अभी कल खेल रहा था स्टेट हमारे साथ कल कितना मारा है स्टेट तो तेरा कल था ना 18 तारीख को था तेरा कल था बेटा आज तो 19 हो गई ना तो आज तो वापस चला गया कितने बच्चे आ रखे थे काफी आओ है तो चला दो तीन दिन हो सकता हो ये कहीं 105 रुपए की ये कर रखी है अब यहाँ पूरे साल की करने से मेंबरशिप तो अपना वैसे तो मतलब ज़्यादा टाइम तो मिलेगा नहीं भैया ये खुद कह रहे थे लेकिन नहीं वहाँ पे फैन चल रहा होगा ना हाँ लाइट की बहुत प्रॉब्लम हो रखी है पहले चेंज कर दो यहाँ खड़े होने के बाद तो थोड़ी सी लग रही है जैसे उस तरफ चलो उस तरफ चलो इसको ना सब्जियों को इस तरफ करते बेटा इस तरफ अपनी तरफ खाना सीख लो पहले तो यहाँ ये होता ना छोटी खा रही है मसाला डोसा और एक शोरे की चाप सबसे अच्छी क्या लगती है इसमें आपको चटनी कौन सी कोकोनट वाली वाली आपको मुझे आती है बनानी जब बनाने आती है तो पापा से यह बनता है और इसका बेस और बैटर ये तो ये मसाला तो खा लो साथ साथ में मैं खाती मसाला तो मैं यो भी हो पाती क्यों ऐसा क्या करना था इसका कचरा बना दिया डोसे का हाँ श्रुति बस ना यू सिंपल वाइट ओवर ईटेड लो डोसा भी खा लिया इसने और अब ये भी खा लिया बेइज्जती कर रही है मेरी और हाँ? पापा ने एक भी चीज़ में खाई थी बस ये खाया मेरी इतनी बेइज्जती बेइज्जती थोड़ी हो रही है साफ और साफ ब्लर आ रहा है? नहीं अच्छा हाँ मुझे मलाई के उसके हरी चटनी के साथ दे दो और ये लालची बिल्कुल भी नहीं है नहीं मैं नहीं हूँ मैंने कुछ नहीं खाया नहीं पिया कुछ कुछ नहीं पिया और क्या ये कैमरे के बैक साइड में कर रही जो अच्छा ये ट्रेन में बैठ के खा रहे हैं DDE सीट A3 अच्छा स्कैन ऑर्डर नंबर है वहाँ पे यहाँ क्या क्या है यहाँ वो हमारा फेवरेट मंकी मतलब मैं हूँ मंकी उसके ऊपर तो जाके दिखा नहीं सकती तो मैंने जूम करके दिखा दिया
ये मैं हूँ मंकी और ये 2 बंदर है और बंदरिया। मैं तभी तो मैं वो मंकी हूँ। दे दो। हेलो। सिंपल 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 है। नहीं, चटनी के बिना। सबसे ज़्यादा भूख है। कौन कहता है मैं भुक्कड़ हूँ? कौन कहता है? ये कहते हैं। ये कहते हैं। मैंने तो कुछ खाया ही नहीं। हाँ। आहा आहा। पापड़ साहब। मम्मी की वीडियो मैं बहुत फनी बना रही हूँ। क्यों? ऐसे सीधा क्यों खड़ी थी? मेरा मन कर रहा है। जाओ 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 जाओ। हाँ देखो क्या लिखा है, पिज्ज़ा बाय चांस। शौर्य के पास। गैस द वेयर इज शौर्य? गैस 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 गैस। इधर है। अच्छा सॉरी। ये हमारा भाई। ओए अंकित, जी जी। ओए बर्गर भी है। 75 टाइप्स ऑफ डोसास। हा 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 हा। वीडियो है ना, श्रुति ने ऐसे ही बना दी थी, तो उसने बोला कि मम्मा आप मेरी बनाई हुई वीडियो नहीं डालोगे क्या? तो बस इमोशनल टच के उसमें मैं आ गई हूँ, तो मैंने ये वीडियो में एज़ इट इज़ डाल रही हूँ एक बच्चे का मन रखने के लिए। और देखो फ़ैन चल रहा है ऊपर, तो फ़ैन की आवाज़ आई क्योंकि गर्मी हो रखी है, अभी बारिश होके रुकी है। तो ये वीडियो मैं नेक्स्ट डे बना रही हूँ। इस वीडियो में मैं एक बात आप लोगों से कहना चाहती थी कि इस वीडियो में एक खांसी की जो आवाज़ है, तो उस खांसी का इलाज है किसी के पास, मतलब बहुत सारी दवाइयाँ ले ली, तो अगर किसी के पास इस खांसी को सुनकर देखना, इस वीडियो में जो खांसी है, तो मतलब मेरी हर वीडियो में आती रहती है क्योंकि ये घर में रहते हैं ना, तो उनको एक धसक टाइप में उठती है। तो इसका कुछ इलाज हो तो मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। तो मिलूँगी आपको एक नई और मज़ेदार वीडियो में। तब तक के लिए मैं मिकी लेती हूँ आप सबसे विदा, और अपना ध्यान रखिए, अपने अपनों का ध्यान रखिए। बाय बाय।